हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है लेजेंड प्रो गेम के एक नई फ्रेश वीडियो में। प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज हम खेलने वाले क्लैश फॉर रैंकेड गेम रैंडम प्लेयर्स के साथ। देखते हैं क्या होता है। जिसने भी अब तक वीडियो को लाइक नहीं करा, लाइक करे, सब्सक्राइब नहीं करा, सब्सक्राइब करे और बेल नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पे सेट करें। लग रहा है दूसरी टीम के बंदे भी बहुत प्रो प्लेयर लग रहे हैं, हमारी टीम के भी बहुत प्रो प्लेयर लग रहे हैं। कि देखते हैं आज किसे कौन पिटता है किससे, देखते हैं आगे क्या होता है। मैं थोड़ा लॉन्ग रेंज में फाइट लूंगा। मेरे बंदे देखते हैं किधर जा रहे हैं। मेरे बंदे तो सीधे ऊपर ही चढ़ गए हैं। मैं थोड़ा कंटेनर के पीछे से इन्हें धोता हूँ मुझे आराम से। तो मैं इधर रहकर क्या करूँगा, मैं भी ऊपर ही चलता हूँ। अरे हेड नहीं लग रहा बंदे में, सीधे लगाना पड़ गया मुझे जी जबरदस्ती में कैसे भी करके। और मेरे बंदे ने सीधे रश कर दिया। मैं भी चलता हूँ थोड़ा सा, पर कोशिश करता हूँ कि मान वाले बंदे में कोशिश करूँगा कि हेड पर, लेकिन हेड पड़ ही नहीं रहा। और मेरा बंदा डाउन हो गया, उसे रिवाइव करना पड़ेगा जल्दी जा। चलता हूँ। अरे देखते हैं, तो मेरे बंदे ने जिता ही दिया। मेरा तो एक भी किल भी नहीं हो पाया। अगले राउंड में कोशिश करूंगा कि एक दो किल निकाल लूँ। हम तो पैसे तो एक जीत चुके हैं, क्या 4-0 से हरा दे सकते हैं। हमारी टीम में इतना दम है, मुझे तो लग रहा है थोड़ा सा हल्का फुल्का सा। M4 A1 तो हमने इसलिए लिया क्योंकि इससे बड़े ओपी हेडशॉट पड़ते हैं। एक ग्लूवल भी मिल जाता है तो कोई दिक्कत लेने की बात नहीं है। 1 मिनट रुकिए, हम आपको हेलो वाला इमोट दिखाएंगे। हेलो हेलो हेलो। अब हम आपको दिल मारेंगे, ये दिल, ये आपके पास हैकर वाला। अब हम सीधे ऊपर रश करेंगे, देखते हैं कि पिटेंगे या पीटेंगे। देखते हैं, हम तो सीधे ऊपर अब चढ़ते जा रहे हैं, बस बंदे सामने ना मिल जाए। चलते चलते चलते, अरे बंदे यहाँ मिल गए, जल्दी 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 अंदर चलो। चलो चलो, मोको से एक बंदा दिख रहा है, जल्दी से आर लगा दिया है हमने और जल्दी से किल भी चुका लिया है हमने। एक बंदे हमें बहुत बुरा बुरा कह रहा होगा, पर छोड़ो। नहीं, बाहर तो बंदे नहीं है, चलो बाहर देखने चलते हैं। बाहर तो नहीं दिख रहे, चलो अंदर चलते हैं। हमारा बंदा डाउन पड़ा है, चलो उसे जल्दी से देखते हैं रिवाइव करने के लिए। पर एक बार यहाँ चेक करके चलते हैं, ये रिवाइव करने देते हैं। ये ले दोस्त, तुझे रिवाइव खिड़की में से आधा रखा था। अब देखते हैं बंदे किधर हैं, किधर किधर छुप रखे हैं। ओ यहाँ सीआर से लगा के बंदे को हम जल्दी जल्दी मार रहे हैं जल्दी। पर हेडशॉट नहीं लगा कर, चलो कोई नहीं, किल तो मिल ही गया हमने कैसे ना कैसे करके। ओ मुझे डाउन कर दिया कहीं से बंदे ने। ये मेरा बंदा मुझे रिवाइव करने के लिए आ रहा है, पर ये एक बंदा आ गया। चलो कोई नहीं, जीत तो गए, एक ही किल ले पाए इस राउंड में भी। देखते हैं आगे क्या होता है। पर मैं MVP बनाऊँ, कोई नहीं, आई एम प्रो प्लेयर। चलो हम बैच से खरीदेंगे, इन कॉइनों से थोड़े बहुत हैं जो डिफेंस ग्लू व्लू कभी गन तो हम ले नहीं पाएंगे। देखते हैं इनमें से किसी को एक बंदे ने छोड़ी हो तो। शायद MP5 पड़ गया उधर, MP5 उठा लेते हैं। चलो इस वाले राउंड में कोशिश करूंगा कि सबसे ज़्यादा किल लेकर जाऊँ, पर लग तो नहीं है। मेरे से ज़्यादा प्रो प्लेयर है मेरे फ्रेंड्स। जो रैंडम प्लेयर्स आए थे वो ज़्यादा प्रो प्लेयर लग रहे हैं। पीछे से चलते हैं, ऊपर चढ़ कर मारेंगे इनमें 2-3 हेडशॉट। पर मैं ज़्यादा लंबी फेंक दिया, थोड़ी सी वापस लपेट लूँ। चलो आज हम बंदों को मारने चलते हैं। ये इस घर का नाम क्या है, इसको बस है बंदा है, पर छोड़ो, अभी दिख नहीं रहा है वैसे तो हमें। इधर से देखते हैं कोई बंदा है या नहीं है। अब तक तो मुझे नहीं दिख रहा है, तो अभी देखते हैं, पीछे चलते हैं थोड़ा सा। अपने बंदों को देखते हैं ये किधर मार रहे हैं। शायद ऊपर एक बंदा डाउन है, हाँ बार डाउन पड़ा है एक बंदा, उसे पूरा किल लेता है अपने फ्रेंड्स का। चलो इधर चलते हैं, देर शायद सामने एक बंदा है। हाँ बंदा है, जल्दी जल्दी से मारो। बगल में बंदा आ गया, जल्दी इसे मारते हैं। मारो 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 मारो। क्या ये क्या गिली चल रहा है यहाँ फ्री फायर में। मेरी टीम में उसे मार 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 डाउन कर दिया था। चलो जल्दी जल्दी रिवाइव कर दे भाई, रिवाइव कर दे। रिवाइव भी नहीं कर रहे हो। दूसरा दोस्त, ये दोस्त है अपना, ये शायद हमें जानता है, पर रैंडम प्लेयर है, वो अलग बात है कि मैं ज़्यादा मज़े ले रहा हूँ। खेला भी एक ही मेडिकेट मारिए, एक मेडी बाद में मारूंगा, हमसे थोड़ी कंजूसी करनी चाहिए। चलो मार ही लेता हूँ ये। चलो चलो मारो मारो मारो। बंदे दिख तो नहीं रहे हैं पहले, पर देखते हैं कि दिन मिल जाए तो ऊपरी बन रहते, मिल जाए कहीं चोरी कर लें। बंदा मिल गया है, जल्दी अंदर रश करते हैं। चलो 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 मारो मारो मारो। ये बंदा कहाँ है, ये हमें तो मिल नहीं रहा है। फिर से इस वाले राउंड में हमें किल नहीं मिल पाया है। लग रहा है सबसे लो किल लेकर बैठेंगे हम। लग रहा है कि हम 4-0 से उन्हें हरा सकते हैं। हमें इतना जुनून आ चुका है, पर पता नहीं है, उन बंदों को गुस्सा आ गया तो हम सबको गिरा गिरा के मारेंगे। हमें जोन में भागना पड़ जाएगा, इतना डर लग रहा है कि मुझे कि वो हमें ज़्यादा बुरा ना मारे। अब तक खाली मैं 2 ही किल लेकर बैठा हूँ, मुझे बड़ा बुरा लग रहा है। मैं तो प्रो प्लेयर बोल रहा था अपने आप को इन सब में। ओ
ये सब इन सब ने एमपी40 निकाल लिया है, मैं भी निकालूंगा जल्दी। मैं सीधा रश करूंगा उन बंदों पर, जल्दी जल्दी क्वाड्रा लेकर मारूंगा उन्हें। पर ज़्यादा ही लंबी फेंक दे रहा हूँ मैं बार बार, मेरी जबान फिसल रही है। सामने बंदा है, जल्दी मारो मारो मारो। पर इन्होंने मुझे डाउन ही कर दिया है, मुझे पूरा फिनिश भी कर दिया। देखते मेरे बंदे किधर है किधर है। ये वाला बंदा देखो देखो, ये जाएगा हेडशॉट मारने की प्लानिंग में है ये वाला बंदा हेडशॉट मारेगा लग रहा है। वो एम्पायर का हेडशॉट, और उस बंदे ने CR7 लगा लिया। ये इसे पीछे निकलना पड़ रहा है इस वजह से। वैसे ये लग तो रहा थोड़ा सा प्रो प्लेयर है, लेकिन हमसे ज़्यादा नहीं हो सकता। हमारा एक बंदा मर भी चुका है। आप मुझे कमेंट में बताना कि ये बंदा कब मरा है, मुझे पक्का नहीं पता। ये डबल वेक्टर से कोई जीत नहीं सकता, ये ब्रह्मास्त्र है। जब कोई हारती है टीम तो डबल वेक्टर उठाती है, ये नॉर्मल सी बात हो गई है आजकल। कोई नई बात है सोचूंगा फिर आपको नई बात बताऊंगा। ये बंदा हमारा क्या कर रहा था, एक साइड में जाके इसे मेडिकेट लेनी चाहिए थी। ये बीच में खड़े होकर बोला मारो मुझे मारो। और हमें भी डबल वेक्टर लेनी पड़ेगी। दूसरे बंदों को गुस्सा आ रहा है तो हमें भी गुस्से में आना पड़ेगा, पर ये उनका गुस्सा ज़्यादा ख़राब है शायद से हमसे। उन्हें ज़्यादा ही गुस्सा आ रहा है तो हमें बहुत बुरा मार रहे हैं, गिरा गिरा कर। लग रहा है मुझे इसके अगला राउंड जोन में भागना पड़ेगा अगर ये वाला हारेंगे तो। ये एरिया पता नहीं कब खुलेगा, ये इतना टाइम लगाता है आजकल एरिया। मैं इस एरिया के ऊपर से कूदने की कोशिश कर रहा हूँ पर कूद ही नहीं पा रहा, पता नहीं क्या चल रहा है। अब हम सीधे बंदे को मारने चलते हैं, थोड़ा मजाक से हट, मजाक नहीं करेंगे अब हम। ये बंदे सामने से सीधे होकर जा रहे हैं, लग रहा है हमें बॉट समझ रहे हैं ये। इन्हें थोड़ा सा मारते हैं, थोड़ा बहुत डैमेज देते हैं हल्का फुल्का सा कि थोड़ा सा डर जाए पहले। ये बंदे नेड क्यों मारते हैं मुझे ये समझ नहीं आता। सिंगल वेक्टर से लॉन्ग रेंज में थोड़ा अच्छा डैमेज देती है, इसलिए सिंगल वेक्टर लगा लो। ये बंदे में हेडशॉट नहीं पड़ रहा। हमें लग रहा है सीधा रश करने देते हैं, सीधा अपने बंदे को जल्दी। पर उस बंदे को पूरा फिनिश कर दिया। जल्दी से मारो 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 मारो। तो इसने ग्लू बॉल लगा लिया, जल्दी जल्दी पकड़ो पकड़ो। हमारे बंदा ने साइकिल चोरी ना कर ले, जल्दी चलो। पर वो छोड़ो वो वाला बंदा को, ये इधर एक बंदा प्रो प्लेयर लग रहा है मुझे, इसे समझाऊँ क्या कि नहीं हूँ हमारी टीम का एक प्रो प्लेयर। ये बंदा चलो बाहर नहीं निकल सकता तो मेडिकेट एक मार लो, हल्का फुल्की सी मेडिकेट मार लेता हूँ। एक दो ग्लू जल्दी फोड़ो, जल्दी जल्दी जल्दी। बंदा नेड क्यों मार रहा है, बंदे में हेडशॉट और डाउन। जल्दी दूसरा बंदा का उसे जल्दी मारो मारो मारो। मैं डाउन हो गया। ये बंदे ने पता नहीं क्या कर रहे हैं, सारे बंदे मुझसे दूर दूर। मैं ज़्यादा प्रो प्लेयर इतना भी नहीं हूँ कि ये ज़्यादा दूर। बंदे ने मुझे लगा फिनिश तो फिनिश ही कर दिया है मुझे। अभी देखते हैं मेरा बंदा कहाँ है। मेरे बहुत कम किल्स हैं। ये बंदा पता नहीं क्या कर रहा है, ये नेड मारेगा क्या, ये नेड मार रहा है। चलो हाँ ये बदला ले रहा है हमारे नेड का। ये बंदे ने बहुत बुरा डैमेज दिया दोनों बंदों को, पर एक नेड ने अपने को ही मार लिया। थोड़ा आगे जाना पड़ सकता है, नहीं पर नहीं, नेट दूर चला गया है। इन्हें नेट कहाँ मारा है ये वाला बंदा, तो ये वाला क्वाड्रा ले सकता है। देखते हैं वो बंदा वैसे बढ़िया खेल रहा है, वैसे बुरा तो नहीं पर हमसे ज़्यादा अच्छा नहीं। वो पूरा क्वाड्रा ही ले गया, ये बड़ा पूरा प्लेयर था। ये बाइक का इमोट दिखा रहे हैं ये सब पूरे प्लेयर थे।